बंगोपसागर गभीर अवपात सारा राज्य में छेचुची वर्षा। तो कौन रही संपूर्ण अपडेट जानिया पूर्व जो चैनल को सब्सक्राइब करना चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दिंतु जहाद्वारा आगक आम जितेबाला भी यही अपडेटर भिड आणबू तार नोटिफिकेशन आपण सर्वप्रथमे पाइपर। तेबे उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और संलग्न पश्चिमबंग बांग्लादेश उपकूल निकट में सक्रिय रही गभीर अवपात। गभीर अवपात गत 6 घंटे प्राय 22 किलोमीटर बेगर उत्तर आड़क गति करुच्ची। यह सागर द्वीप और बांग्लादेश खेपुपुरा मध्य उपकूल अतिक्रम करने संभावना रही जहाँ प्रभाव में सारा राज्य में जारी रही वर्षा एवं 24 घंटा जाए प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं चेतावनी जारी करिछि पाणीपाग विभाग। अनेक स्थान में वज्रपात नहीं सतर्क सूचना दि जाएगी। आसंता काली जाए मत्स्यजीवी को गभीर समुद्र को न जावाक परामर्श दि जाएगी। आसंता काली सकाळ जाए 11टी जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी करा जाएगी। गंजाम गजपति रायगड़ा नवरंगपुर कोरापुट कलाहांडी मयूरभंज बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा और जगतसिंहपुर जिले में गोटे किंबा 2टी स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। यह झटका पवनर बेग घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर हेबार संभावना रही। सेहीपरि 30 मे रे 8 जिला को येलो वार्निंग जारी होइछि। कोरापुट मालकानगिरी रायगड़ा नवरंगपुर कलाहांडी नुआपड़ा मयूरभंज और बालेश्वर जिले में मध्याह्न और संध्या समय गोटे किंबा 2टी स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षार संभावना रही। यही समय झटका पवनर बेग घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर रही पारे। जिलापाल को स्थिति उपरे नजर रखा सह क्षयक्षतिर रिपोर्ट देवाक निर्देश देइछन्ति एसआरसी। 28 मे रे दक्षिण पश्चिम मौसुम दक्षिण ओडिशार अनेक अंचल को छुईथिबा बेले आज भवानीपाटना और पुरी स्पर्श करिछि। स्थिति अनुकूल थिबारु यह आगकू बढ़ुछि। आगामी 2 दिन भितर मौसुम सारा ओडिशा छुईबार संभावना रही।